Today we will start the chapter French Revolution. It is the first chapter of history section of your class 9th of social studies. You must be knowing that the last two chapters have been abolished due to this corona pandemic. Only three chapters, French Revolutions and Russian Revolution and Nazis, are there in course now. So your course has been curtailed to three chapters only. We are starting with the French Revolution today. First of all, before beginning the French Revolution, we should know about the social conditions which existed in France. So what were the social conditions which existed in France, and what was the thing which triggered the French Revolution? मतलब कैसी जो सामाजिक परिस्थितियाँ थी जिन्होंने फ्रेंच रेवोल्यूशन को स्टार्ट करने में एक भूमिका निभाई. In 1774, Louis XVI of the Bourbon family of kings ascended the French throne. 1774 में Louis XVI जो थे, ये बूबॉन वंश के थे, इन्होंने फ्रांस की गद्दी पे राज करना शुरू किया. And he was just 20 years old at that time. At that time, he was just 20 years old. He was married to Marie Antoinette of Austria. Marie Antoinette जो थी, ये ऑस्ट्रिया की राजकुमारी थी, and she was married to the Prince of France, who later became the king. Now, the French king, that was Louis XVI, he inherited an empty treasury. Why did he inherited an empty treasury? उसको खाली खजाना क्यों मिला? उस खजाने में पैसा नहीं था. Why? Because France was a colonial state. Colonial state. Colonial country हम लोग इसको बोलते हैं, जैसे कि ब्रिटेन था, जो कि दूसरे देशों को भी जीतने की कोशिश करते हैं और उन पर राज करते हैं. The same was with France also. So for that you will have to fight wars, as the Britishers fought many wars against many of the rulers of India. Likewise, the French also fought wars with the rulers of many countries in which they had their rule. Due to that, they had to pay the army. So this drained the resources. So long wars fought by France was one of the major reasons. Apart from that, the extravagant expenditure by the royal family, उसके खर्चे बहुत ज़्यादा थे, तो this also levied a additional pressure on the treasury. In addition, France helped 13 American colonies in gaining independence from Britain. The war to get them independence cost 1 billion livres. उस वक्त की बात है कि फ्रांस और ब्रिटेन का हमेशा से छत्तीस का आंकड़ा था. दैट टाइम अमेरिका वॉज फाइटिंग द वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस अगेंस्ट ब्रिटेन. सो फ्रांस स्टार्टेड हेल्पिंग इट विद मनी ऑल्सो. तो जब फ्रांस ने उसको मनी दिया, पैसा दिया, तो 1 billion लिवर्स दिया. फ्रांस में उस वक्त लिवर्स चलता था. लिवर्स जो है, इट वॉज लाइक इंडिया में रुपी चलता है, तो फ्रांस में उस वक्त लिवर चलता था. अमेरिका को उसने 1 billion लिवर्स दिया. एक तो खजाना पहले ही खाली था, उस पर जो है इसने 1 billion लिवर्स और दे दिया. अब जो है इनके ऊपर खजाने पे बोझ और बढ़ गया. द आउटस्टैंडिंग डेब्ट वाज ऑलरेडी 2 billion लिवर्स. इसके पहले जो है, जो फ्रेंच किंग था, उसने पहले ही 2 billion लिवर्स जो है फ्रेंच ट्रेजरी पर उधार था. आफ्टर दिस 1 billion लिवर्स वॉज गिवन टू द अमेरिकन कॉलोनीज टू फाइट देयर इंडिपेंडेंट वॉर अगेंस्ट ब्रिटेन was 1 + 2 = 3 billion livres. अब जो फ्रांस के ऊपर कर्ज कितना हो गया, 3 billion livres का कर्ज हो गया. इन्होंने इसके लिए पैसे मांगे किससे? The government borrowed money at an exorbitant interest rate of 10% for this. तो government ने 10% interest पर ये पैसा जो है, जो सूदखोर और महाजन है, उनसे लिया. और ये 10% interest rate जो था वो बहुत high था. Now other expenditures like maintaining that huge army and court forced the government to levy additional taxes.
अब इसके अलावा और भी गवर्नमेंट के पास खर्चे थे, जैसे कि आर्मी को मेंटेन करना, कोर्ट को मेंटेन करना। कोर्ट मीन्स जो उनका शाही दरबार हुआ करता था, किंग का एक शाही दरबार भी होता है। तो टू मेंटेन दैट द गवर्नमेंट हैड टू लेवी एडिशनल टैक्सेस। और ये जो टैक्सेस थे किस पे जनरली लेवी किए जाते थे, ये हम लोग अभी आपको आगे बताते हैं। इन 18th सेंचुरी मतलब 18वीं शताब्दी में जो फ्रांस है, इट वॉज डिवाइडेड इंटू थ्री स्टेट्स, थ्री वर्ग में। फर्स्ट वॉज क्लर्जी। क्लर्जी वॉज कंप्राइज ऑफ चर्च एंड किंग, ये दोनों मिलकर के क्लर्जी बनाते थे, ये एक वर्ग था। द सेकेंड वॉज नोबिलिटी। नोबिलिटी वेर में कौन कौन आता था? फ्यूडल, लैंडलॉर्ड्स, जिसको आप इंडिया में आप इनकी तुलना जो है जमींदार से भी कर सकते हैं। एंड थर्ड वेर द कॉमनर्स। कॉमनर्स में कौन कौन? जो पीजेंट्स थे, जो बिजनेसमैन थे, जो आर्टिजन्स थे, तो ये लोग जो हैं किसमें आते थे? थर्ड कैटेगरी में, जो कि कॉमनर्स थे। और यही जो कॉमनर्स थे यही सिर्फ टैक्सेस पे करते थे। ये दोनों जो वर्ग थे ये टैक्सेस दे डिडंट पे एनी टैक्सेस। सिर्फ यही जो कैटेगरी थी कॉमनर्स यही टैक्सेस पे करती थी। सो नाउ द मेंबर्स ऑफ द फर्स्ट टू स्टेट क्लर्जी एंड नोबिलिटी हैड सर्टेन हेरिडिटरी प्रिविलेजेस बाय बर्थ। ये जो पहले दो क्लास थे द क्लर्जी एंड नोबिलिटी, इनके पास बाय बर्थ दे हैड सर्टेन हेरिडिटरी प्रिविलेजेस। जैसे बाय बर्थ ही उनकी जो पीढ़ी दर पीढ़ी दर पीढ़ी उनको कुछ लाभ प्राप्त थे। व्हाट वर दे? सबसे पहले क्लर्जी में जो चर्च आता था, यहाँ पे चर्च से आप ये ना सोचिए कि चर्च मीन्स जहाँ पे क्रिश्चियंस पूजा करते हैं सिर्फ वही, मतलब जो भी देश था, अगर मुस्लिम कंट्रीज हैं तो जो उनके धर्म के जो गुरु थे, तो जहाँ पे भी जैसे इंडिया में है तो इंडिया में जो धर्म गुरु कौन है, तो जो ये टेम्पल के जो महंत हुआ करते थे या उनके चर्च के जो ये पादरी हुआ करते थे, तो दे वेर द मोस्ट प्रिविलेज्ड ऑफ द लॉट। दे डिडंट पे एनी टैक्सेस व्हाइल लिविंग अ टैक्स कॉल्ड तिथिस ऑन द पीजेंट्स। तो एक तो ये कोई भी टैक्स भी नहीं पे करते थे, एंड दे वर ऑल्सो अलाउड टू लेवी अ टैक्स विच वॉज कॉल्ड टिथिस ऑन द पीजेंट्स। ये पीजेंट्स पे एक अलग से टैक्स लगाते थे और उसका नाम था टिथिस। नाउ द नोबल्स एंजॉयड फ्यूडल प्रिविलेजेस। जैसे जमींदार थे, यहाँ पे भी आप पढ़े होंगे कि उनके पास जो है कई फ्यूडल प्रिविलेजेस प्राप्त थी। दे एक्सट्रैक्टेड टैक्सेस फ्रॉम पीजेंट्स, जैसे लगान वसूलते थे उसी तरीके से वहाँ पे भी था। दे एक्सट्रैक्टेड टैक्सेस फ्रॉम पीजेंट्स, ऑल्सो रेंडर्ड फ्री सर्विसेज टू द लैंडलॉर्ड्स। जब भी उनको कोई ज़रूरत होती थी काम में, तो वो फ्री में पीजेंट से वो काम करवाते थे। तो फॉर एग्जाम्पल उनके खेतों में भी वो काम करते थे फ्री में, और घरेलू कामों में भी वो हाथ बटाया करते थे जो पीजेंट्स। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस द पीजेंट्स वेर ऑल्सो कॉल्ड टू सर्व इन द आर्मी इन टाइम्स ऑफ नीड। इसके अलावा इन सारी चीज़ों के अलावा जो पीजेंट्स थे, जो फार्मर्स थे, उनको आर्मी में भी सहायता देनी होती थी। अगर कोई एक अर्जेंसी मान लीजिए आ पड़ी और किंग ने कह दिया कि भाई आपको पार्टिसिपेट करना है, तो द पीजेंट्स ऑल्सो हैड टू सर्व द फ्रेंच आर्मी। अब नाउ इफ यू कम टू द थर्ड स्टेट, इट कंसिस्टेड ऑफ बिग बिजनेसमैन, बड़े जो व्यापारी थे, इन्हें भी टैक्स देना होता था। यही अंतर है आज के जो इंडियन सोसाइटी है और उस वक्त की जो फ्रेंच सोसाइटी है, उसमें बिग बिजनेसमैन को भी टैक्स देना पड़ता था। कोर्ट ऑफिशियल जो वकील वगैरह हुआ करते थे और जो लॉयर्स थे, इन्हें एक ये एक श्रेणी में थे, दिस वाज वन क्लास। लैंडेड पीजेंट्स एंड आर्टिजन्स, आर्टिजन्स थे और जो ऐसे भूमिहार खेतिहर जिनके पास ज़मीन थी, ये दूसरे टाइप के लोग थे जो थर्ड स्टेट को कंप्राइज करते थे। एंड द थर्ड वॉज स्मॉल पीजेंट्स, लैंडलेस लेबर्स, और सबसे ख़राब हालत किसकी थी? स्लेव्स की। तो स्लेव्स वेर ट्रीटेड एज थिंग्स, नॉट एज पर्संस। नाउ द 90% ऑफ पॉपुलेशन वॉज ऑफ पीजेंट्स। उस वक्त जो फ्रांस की जो पॉपुलेशन थी उसका 90% हिस्सा जो था वो पीजेंट्स का था। बट दे हैड ओनली स्मॉल एक्सेस टू लैंड।
60% of land was owned by clergy, nobles and affluent members of the third state. जो 60% land थी वो किसके द्वारा own की गई थी? पहली जो clergy थी, उसके अलावा nobles और जो big businessman और वकील थे, जो कि जो third state था उसका जो affluent members, affluent means rich, तो उसके द्वारा ये 60% land own की जाती थी. In addition, the peasants paid a direct tax, that is tale, to the state. तो इसके अलावा paid plethora of indirect tax, बहुत ज़्यादा taxes pay करते थे indirect forms में, लेकिन direct form में भी एक tax pay करते थे, उसका नाम था tale. So they paid this direct tax to the state. State से मतलब यहाँ पे किसका, मतलब राजा के खजाने में ये tax सीधे जाता था. And it was levied on articles of daily consumption. मतलब आप रोज जो खाना पीने का और जो भी डेली यूज का आपका सामान है उस पर यह टैक्स लगता था. सो द थर्ड स्टेट ऑल्सो हैड टू फाइनेंस द स्टेट टू बूस्ट अप द इकॉनमी. तो ये जो खराब हालात थी स्टेट की, मतलब जो फ्रांस के राजा की जो गद्दी थी, वहाँ की जो ट्रेजरी थी, उसकी जो खराब हालत थी उसको भी अच्छा करने की जिम्मेदारी किसकी थी? उसको भी उस खराब हाल को अच्छा करने की जिम्मेदारी किसकी थी? जो थर्ड स्टेट थी उसकी थी. तो इस पे पीजेंट्स जो थे वो शुरुआत से ही गुस्सा थे. एंड दिस प्लेड अ इम्पॉर्टेंट रोल इन द फ्रेंच रेवोल्यूशन विच वी विल डिस्कस इन द कमिंग एपिसोड्स. फॉर नाउ टुडे वी विल स्टॉप एट दिस पॉइंट. थैंक यू.